अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद है कि मेरे तमाम अहबाब खैरियत से होंगे। देखिए, सर्दी के मौसम में नज़ले खांसी की शिकायत बहुत ज़्यादा रहती है, दम्मे की शिकायत बहुत ज़्यादा रहती है, बलगम की शिकायत बहुत ज़्यादा रहती है, हमारे गले में खराश की शिकायत बहुत ज़्यादा रहती है। यानी गले से ताल्लुक़ रखने वाली बीमारियाँ, नज़ला खांसी हो, बलगम की शिकायत हो, उसके लिए बहुत आसान सा अमल है, नुस्खा है, बेहतरीन टोटका है और ये सर्दी के लिए बहुत कारआमद है, आसान है। हम सबसे पहले 10 ग्राम शहद लेंगे, देसी शहद, असली ओरिजिनल शहद बहुत होते हैं, हमें असली शहद लेना है। 10 ग्राम, सिर्फ 10 ग्राम असली शहद, और उस असली शहद में 2 ग्राम मुलहटी, 2 ग्राम आंवला, इन तीनों चीजों को एक जगह मिक्स कर लेंगे। सुबह शाम थोड़ा थोड़ा इस्तेमाल करेंगे, इंशाअल्लाह हमारी खांसी, नज़ला और बलगम की शिकायत दूर हो जाएगी। ये एक छोटा सा नुस्खा है, बड़ा आसान सा है। इसे हम इस्तेमाल करेंगे तो हमारे लिए बड़ा कारआमद और नफ़ा बख्श साबित होगा, और अगर हमारे लिए नफ़ा बख्श साबित हो तो हम अपने भाइयों तक भी पहुंचाए। और अगर आप बनी हुई दवाई नज़ले खांसी के ताल्लुक से आप बाहर के रहने वाले हैं, दूसरी कंट्री में रहने वाले हैं या किसी भी सूबे के रहने वाले हैं, आप ये दवाई हमारे दवाखाने से भी मंगा सकते हैं। ऑनलाइन दवाई आप मंगा सकते हैं, हम यहाँ से पार्सल कर देंगे इंशाल्लाह।